Hi friends, we are posting daily videos about latest products. So मैं आपको latest product के details और specification बताता हूँ. Today I'm telling you बोट कंपनी की ये केबल है माइक्रो USB to USB फंक्शनैलिटी. इसमें 2.4 MPS की चार्जिंग स्पीड है और 480 Mbps का ट्रांसफ़र स्पीड है डेटा ट्रांसफ़र की. टफेस्ट पॉलीथीन ब्रेडेड जैकेट है, रफ टू कोर एंड टेंगल फ्री है, डजन टेस्ट योर पेशेंस. काफ़ी उलझती नहीं है, टेंगल फ्री है और काफ़ी रफ टफ है. सुपर स्ट्रेंथ कनेक्शंस हैं, ड्यूरेबिलिटी एट इट्स फाइनेस्ट. सो यू कैन चेक इट. ये बोट कंपनी के बोट रग्ड केबल फीचर और स्पेशल टफेस्ट पॉलीयूथेरिन ब्रेडेड जैकेट है. एक्स्ट्रा टफ है पॉलीथीन टेट्राप्लेट cabin skin ensures 10,000 plus bands lifespan or stress and strength resistant. Boat rugged micro USB cable is compatible with most Android smartphones, Windows. So काफ़ी सारे जो डिवाइसेस हैं उसके साथ compatible है USB और टू माइक्रो USB. सो गाइस बोट कंपनी की है, डेटा केबल है, डेटा ट्रांसफर स्पीड 0.48 गीगाबिट्स पर सेकेंड है, मटेरियल पॉलीप्रोपिलिन है, आइटम वेट इज 80 ग्राम. सो गाइज आरग्ड V3 इसका मॉडल नंबर है. ड्यूरेबल है, काफ़ी ड्यूरेबल है. सो चेक आउट द मोर डिटेल्स इन द डिस्क्रिप्शन. और अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, कोई क्वेरी है, प्लीज़ शेयर इन द कमेंट्स. थैंक्स वॉचिंग दिस वीडियो. स्टे अपडेटेड, स्टे ट्यून्ड. थैंक यू.